पढ़ाई कर। चल, अभी मैं जो भी बोलूंगा उसका ऑपोजिट जवाब देना, ठीक है? गुड, बैड, कम, गो, अगली, पिछली, शट अप, कीप टॉकिंग, शट अप, कीप टॉकिंग, ओ गॉड, हो डेविल, बेवकूफ, इंटेलिजेंट, चुप कर। बोलता रहा। देख, मैंने सिर्फ एक सवाल पूछा था। अरे मैंने सिर्फ जवाब दिया था।